गुड आफ्टरनून गाइस एंड वेलकम बैक टू द चैनल। प्लेस मेरेसा, सदर्न श्रीलंका। आपने लास्ट वीडियो में देखा था ना कि मैं गलत जगह पर पहुंच गया हूं। बेसिकली आज सुबह मैं वेलिगामा के लिए निकल गया था, जहां पर मुझे सर्फिंग करनी थी। लेकिन क्या होता है, मेरेसा में जो मेरा हॉस्टल था वहाँ पर मैं इस कैमरा की बैटरी भूल गया, और वहाँ पहुँचने के बाद याद आता है अरे भाई बैटरी तो वहीं पर भूल गया। तो अब यहाँ पर बैटरी लेने आया था, तो फिर मैं सोचा यार यहाँ आ तो गया हूँ, जाते जाते यहाँ का जो बीच है वही दिखा दूँ आप लोगों को। लाइक मेरेसा इज़ नॉट गुड फॉर सर्फिंग, लेकिन यहाँ पर आपको जो बीच मिलेंगे थोड़े चिल्ड आउट बीच है, यहाँ पर आप पार्टी वार्टी कर सकते हो। लेकिन जो मेन सर्फिंग की प्लेस है वो रह जाती है वेलिगामा में। सर्फिंग के लिए कौन सा बीच अच्छा है, अभी वहीं पे चल रहे हैं अपन। दिस इज़ मेरेसा, और मेरेसा से वेलिगामा लगभग 4-5 किलोमीटर ही है। आप ऑटो से भी जा सकते हो, नहीं फिर जो श्रीलंका की पब्लिक बसेस हैं उनकी सर्विस भी अच्छी है। 20 रुपये में आप वेलिगामा से मेरेसा पहुँच जाओगे। वेलिगामा की बस मिल गई है। एकदम हरियाणा रोडवेज के भी बाप आए हैं तो। और अब हम जाएंगे सर्फिंग पॉइंट पर। बस ने यहाँ उतार दिया है, जो मेरा नया हॉस्टल है वो उधर रह जाता है। वेलिगामा द हब ऑफ सर्फिंग। हर दूसरा बंदा सर्फिंग कर रहा है यहाँ पर। इतनी सर्फिंग मैंने आज तक लाइफ में कभी नहीं देखी एक साथ। नाउ आई एम ऑल्सो गोइंग टू ट्राई इट। आई वांट टू रेंट अ बोट फॉर सर्फिंग। 250 rupees for 1 hour. 250 rupees for 1 hour. And for the classes? One person 2,500 For 1 hour. 1.5 hour. 1.5 hour. तो गाइज यहाँ पर आपको बोट मिल जाएगा। ये जो बोट देख रहे हो आप, सर्फ बोट, 1 घंटे के लिए 250 रुपीज़, 250 श्रीलंकन रुपीज़। और यहाँ पर आप अपना जो सामान है वो भी रख सकते हो। और अभी मैं कपड़े चेंज करके, कैमरा चेंज करके अंदर जाऊँगा। आई फॉरगॉट योर नेम मैन। Tushar. सुशांत, दीपांशु। ओके मैन, इट्स टाइम टू चेंज माई कैमरा एंड एवरीथिंग। कपड़े चेंज करूँगा, कैमरा गोप्रो लेऊँगा। मिलता हूँ आपसे 2 मिनट बाद। इतना बड़ा ले तो लिया, अब चलाऊँगा कैसे मैं इसको? चलाना बिल्कुल भी नहीं आता है। ठीक है, देख देख के सीख तो जाएंगे, लग तो रहा है, और बाकी भाई पता नहीं। ये हो गया छोटे नवाब का बहादुरी करतब। ये लॉजिक तो समझ आ गया कि ऐसे करके आगे जाना है। ये वेव आ रही है, गई वेव पीछे। और गया बेटा, गया पर क्लास ले लेनी चाहिए। धक्के खा खा के एक लेसन तो समझ आ गया, आपको तो बॉडी का वेट है ना, ज़्यादा ऊपर नहीं रखना है। उल्टा हो गया सर। मुझे लगी थी आसान होगी, लेकिन आसान तो नहीं है भाई। ये बैलेंस कैसे बनता है यार? कई लोग बैठे हैं बीच में ऐसे, ना ना, और मैं गिर रहा हूँ। अरे अरे गया। पानी के अगेंस्ट बैठना आसान है, अगर आप ऐसे तिरछी कर लोगे। ऐसे बैठना एकदम सीधा, ऐसे ही बैठो। थोड़ा थोड़ा सर में दर्द हो रहा है, ये नहीं पता कारण, नहीं पता, लेकिन हो रहा है। और एक बड़ी वेव आ रही है। Hey brother, you know how to surf? अब इनको देख देख के सीखूंगा कैसे कर रहे हैं ये।
दवाई दवाई Surfing is good. Surfing is amazing. And surfing with Yura bhai. और गाइस ये है मेरे दूसरे दिन की सर्फिंग की वीडियोस, जो कि मेरे पास है नहीं, क्योंकि जो दूसरे दिन वाली सर्फिंग की वीडियोस थी वो सारी की सारी गोप्रो के साथ इस समंदर में बह गई। अभी मैं एक बोट के ऊपर बैठा हूँ, फिशरमैन की बोट थी, तो मुझे लगा यार आप लोगों को एक बार स्टोरी तो समझाऊँ कि हुआ क्या, क्योंकि बहुत बुरी चीज़ होते होती बच गई है। गोप्रो तो गुम हो गया है, लेकिन उसके साथ एक बुरी चीज़ और हुई थी। तो स्टोरी आपको एक बार स्टार्टिंग से समझाता हूँ। जो आपने वीडियो के पहले पार्ट में देखा होगा, मैं सर्फिंग कर रहा हूँ, तो मैं वेलिगामा में सर्फिंग कर रहा था। फिर अगले दिन क्या हुआ, मेरा मन क्या कि नहीं यार आज भी सर्फिंग करने चलते हैं। तो फिर मैं आ गया लगभग 2-3 बजे के करीब सर्फिंग कर लें। सर्फ बोर्ड रेंट पर ले लिया, हर चीज़ कर ली। पहले दिन तो मैं गोप्रो हाथ में ले रखा था। एक स्टिक आती है गोप्रो की जो डूबने नहीं देगी, उसको फ्लोटिंग स्टिक बोलते हैं गोप्रो की। मतलब अगर मान लो गोप्रो अगर आपसे हाथ से छूट भी जाएगा ना तो पानी में डूबेगा नहीं। लेकिन दूसरे दिन क्या किया, मैंने जो गोप्रो हो वो सर्फिंग बोर्ड के ऊपर टाई कर दिया और फिर निकल गया सर्फिंग कर लें। एकदम मज़े से सर्फ कर रहा हूँ। इतने अच्छी वीडियोस बनाई थी ना मैंने उस दिन, क्योंकि गोप्रो तो सर्फ बोर्ड के ऊपर था, तो सर्फ बोर्ड को ऐसे ऊपर कर लिया, पानी में हर एंगल से मैं वीडियोस बना रहा था। मैं यार अब की बार तो सर्फिंग की एकदम बेस्ट वीडियो बना के रहूँगा। फिर क्या हुआ, उस दिन वेव्स भी बहुत अच्छी आ रही थी, तो धीरे धीरे कॉन्फिडेंस आने लग गया कि नहीं अब मैं खड़ा हो सकता हूँ बोर्ड के ऊपर। तो ऐसे वेव्स के साथ, एकदम प्रोफेशनल तो नहीं लेकिन खड़ा होने लायक मैं कोशिश करने लग गया था। एक बार हो गया, 2 बार हो गया, तीसरी बार क्या होता है, पीछे से बहुत तगड़ी वेव आ रही होती है। मैं एकदम रेडी हूँ वेव के लिए। मैंने सर्फिंग बोर्ड को थोड़ा धक्का दिया, उसके ऊपर खड़े होने की कोशिश की। मेरा राइट साइड वाला पैर स्लिप हुआ और आगे से ये लेफ़्ट साइड वाला पैर मुड़ गया। मैं सीधा जो फ्लोटिंग बोर्ड के ऊपर आगे गोप्रो लगा हुआ था ना, उसके ऊपर गिरा धड़म। मेरे इधर चेस्ट के ऊपर लगी और ऐसे गिरते ही वहाँ से टूट के नीचे पानी में गिर गया। चलो गोप्रो गया, लेकिन 1 सेकंड बाद गोप्रो नीचे गिर गया। सर्फिंग बोर्ड मेरे नीचे से फिसल कर सामने एक सर्फर और था, एक ऑस्ट्रेलिया का बंदा था, उसके जाके यहाँ पे लगी, यहाँ पे और यहाँ पे लगा वो सर्फिंग बोर्ड। और यार अगर थोड़ा सा भी ऊपर लग जाता ना तो उस भाई की आंख चली गई थी ये वाली। मैं बेटा डर गया यार, क्योंकि जैसे ही बोर्ड लगाना पानी में खून एकदम लाल पानी हो गया था उस एरिया में। मेरा दिल ऐसे धड़कने लग गया, धड़क धड़क धड़क। मैं बेटा गए यार, इस बंदे की तो आँख गई। बाद में उस बंदे को हॉस्पिटल लेके गए और 3 स्टेजेस इधर आए, 2 स्टेजेस इधर आए और बंदा बहुत सही निकला। मैं बोला यार सॉरी यार कि मेरी गलती से सब हो गया। तो बंदा बोलता है यार इसमें तेरी क्या गलती है, तू भी तो सर्फिंग कर रहा था। अगर मान ले मैं तेरी जगह होता तो तू मेरे को क्या बोल सकता था। मैं यार बात तो तेरी सही है। हॉस्पिटल के बाद वो भाई अपने हॉस्टल में जाता है और अगली जगह के लिए निकल जाता है। उस भाई को उस दिन कोई अगली जगह पर जाना था, तो यहाँ पर पट्टी वट्टी कराकर वो अगली जगह चला गया। मैं वापस आता हूँ बीच के ऊपर गोप्रो को ढूंढने भाई, लेकिन कहाँ से मिलता। तो मैंने यहाँ पर जितने भी ये सर्फिंग इंस्ट्रक्टर थे या फिर जितने भी छोटे मोटे रिजॉर्ट बने हुए हैं ना, इन सबको बोला कि भाई मेरा गोप्रो गुम हो गया है, अगर आपको मिले तो मुझे बता देना। तो उन सब ने एक बात बोली कि भाई साहब देखो ऐसे तो आपका गोप्रो मिलने से रहा। यहाँ पर एक बंदा है, वो क्या करता है, डेली सुबह 5:30 से लेकर 9:30 बजे तक बीच के ऊपर आता है और ऐसे ही रैंडमली कुछ भी चीज़ें ढूंढने लग जाता है। लास्ट सीज़न उसको 50 से 60 गोप्रो मिले थे, क्योंकि जो लोग सर्फिंग के लिए आते हैं और कई बार फ़ोटो वोटो लेने के चक्कर में मोबाइल गिरा देते हैं, गोप्रो भी गिर जाते हैं। उस टाइम पहली खुशी तो ये मिली कि मैं पहला इकलौता ऐसा बंदा नहीं हूँ जिसने अपना गोप्रो गिराया है। आप ह्यूमन बिहेवियर को समझिए यार। तो उस बंदे से भी मेरी मुलाकात हुई। मैंने उस भाई को बोला कि भाई अगर देख ले यार गोप्रो मिल जाएगा तो मैं तुम्हें कुछ रुपए दे दूँगा। वो बोलता भाई चिंता मत करो, शायद आपका गोप्रो मिल जाए। और यहाँ पर मुझे अब 2 दिन हो गए हैं, लेकिन गोप्रो नहीं मिला है। डेली सुबह आता हूँ, लेकिन जो गया सो गया यार।
मेरे को गोप्रो का दुख तो है, लेकिन सबसे ज़्यादा दुख है उस दिन जो मैंने वीडियोस बनाई थी ना यार, बहुत प्यारी प्यारी वीडियोस थी, मतलब कि नेक्स्ट लेवल। वो गई अब। चलो अब चलते हैं हॉस्टल की तरफ। और जिनसे मैंने सर्फिंग बोर्ड रेंट पर लिया था उनसे एक बार और पूछता हूँ कि भाई गोप्रो मिला या नहीं। बाकी अब मेरे को तो उम्मीद नहीं है यार, 2 दिन हो गए हैं, वो बंदा डेली सुबह आता है लेकिन गोप्रो का कोई नामो निशान नहीं है। यस, आई लॉस्ट माई गोप्रो। Come back 7 o'clock. You come back 7 o'clock? Can I come? Yeah, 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 yeah. हेल्प करवा रहा हूँ बोट को पानी में ले जाने के। Yeah, yeah, yeah. गया गया। Thank you, thank you, thank you. बाय बाय। Bye bye. टुमारो No, 7 o'clock. 7 o'clock. असेल यातुरे आता ना होते। यहाँ पर घूम के आता मैंने अपने गोप्रो को एकदम ठीक सामने। Is there any chance of camera? No, I asked him. I think he didn't have one right now. He has. He didn't have anyone. And he found the camera. No, if he found, he always come here and tell. It's like the camera is gone. Are you leaving today to India? I'm leaving tomorrow. Tomorrow to India or some other place? I'm leaving to upper northern. Northern. If you have a number, you can give it to me. If they find, I will send you a message. Thanks a lot, brother. You are done. गाइस, ये था मेरा सर्फिंग बोर्ड जिस पे मैं सर्फिंग कर रहा था। इधर ऊपर मैंने गोप्रो चिपका रखा था, आप ध्यान से देखिए यहाँ पे। ये जो टूटी हुई जगह दिख रही है ना आपको ऊपर वाली, ये वाली, यहाँ पर गोप्रो चिपका हुआ था। और जैसे ही मैं सर्फिंग बोर्ड के ऊपर गिरा, गोप्रो निकल के नीचे गिर गया और ये सर्फिंग बोर्ड भाई के जाके आँख के नीचे लगा धड़ाम। सो बस गाइस, अगर आपके वीडियो पसंद आई हो, पर वीडियो में पसंद आने वाला नहीं यार, वीडियो का पहला पार्ट अच्छा था, उसमें मैं सर्फिंग कर रहा हूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अब तो सब्सक्राइब कर दो यार, अब तो कैमरा भी गुम हो गया मेरा। हाँ, वैसे ये वीडियो में जो मेरे पास DSLR था ना, अब की बार 2 कैमरे लेके आया था मैं ट्रिप में, उससे बना रहा हूँ मैं। मानो अगर मैं DSLR भी नहीं लेके आता तो वाट लग जानी थी मेरी। तो बस गाइस, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक खुश रहिए, आबाद रहिए, कीप ट्रैवलिंग एंड कीप एंजॉयिंग योर लाइफ। बाय बाय।